निकल निकल। ये छोटा है। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों। टेंशन क्या कि भाई मैं जो काम के लिए वो काम कर रहा हूँ। तो वीडियो निकालना है। वीडियो निकालने का मैं तो छोटा बच्चा है। बेकार है डब्बा, ये डब्बा डालने के बेकार है। ये डब्बा भी अच्छा नहीं है, हमारा डालते डब्बा। फ्रेंड्स देखिए, खाने में ना छोड़ना बड़ा है। अरे मैं छोड़ दिया नहीं भैया, लेके भाग रहे क्या करता। अरे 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 भैया पीछा डब्बा पीछा आराम से निकालना अपने इसको शायद बोल के मैं बोल रहा ना। तो ना रखो हमारी। दोस्तों ये 2.5 किलो का है, देखिए बंद करो। तो रखो चलिए नए हाथ से, नहीं तो हाथ से चलिए भैया चलाइए भैया छोड़ने के लिए। ठीक है, आधा केजी का है, देखिए हाफ केजी का। वहाँ बोतलें हेले से किया नजदीक से निकालो। है मालूम नहीं पड़ रहा, छोटा है। और ये छोड़ फुच्ची इसमें रखेंगे, ये अलग मछली बड़ा है। हाँ
यहीं खींच रहे थे। हम्म, निकाल फटाफट। हम्म।